दोस्तों इस वीडियो में आज आप लोगों को मैं खराब स्पीकर को रिपेयर करके दिखाऊंगा और ये स्पीकर रिपेयर होने के बाद इसका साउंड टेस्ट करके भी दिखाऊंगा इस वीडियो में। तो आप लोग वीडियो को देखते रहना। पहले स्पीकर को चेक करके दिखा देते हैं आप लोगों को। यहाँ पर पॉजिटिव निगेटिव पर आप लोग देख सकते हैं मल्टीमीटर पर कोई रीडिंग नहीं दिखा रहा है ये स्पीकर। तो ये स्पीकर पूरा ख़राब हो गया है। आप लोग देख सकते हैं मल्टीमीटर पे डिस्प्ले में कोई रीडिंग नहीं दिखा रहा था। अब इस स्पीकर को रिपेयर करने के लिए पहले आप लोगों को यहाँ पर कॉइल में देखना होगा। आप लोग देख सकते हैं अंदर में एक कॉइल लगा रहते हैं। ये कॉइल ख़राब हो जाने पर ये स्पीकर ख़राब हो सकता है, लेकिन इस वीडियो में आप लोगों को ये कॉइल को बिना बदले ही स्पीकर को रिपेयर करके दिखाऊंगा। और इसका ये जो ऊपर का पेपर है, इस पेपर को बिना बदले ही स्पीकर को रिपेयर करके दिखाऊंगा आप लोगों को। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर दो तार है। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग ये स्पीकर का सप्लाई के लिए यहाँ पर अंदर ये दो तार देख सकते हैं आप लोग। ये दोनों तार यहाँ पर ये कॉइल का जो दो कॉपर का तार है, इस दोनों कॉपर की तार में यहाँ पर ज्वाइन रहते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर ये दोनों तार ज्वाइन हुआ है। ये सप्लाई का दोनों तार यहाँ पर कॉइल की दोनों तारों पर। यहाँ पर आप लोग ध्यान से देखना, ये जो कॉइल का दो तार है यहाँ पर पहले आप लोगों को चेक करना है मल्टीमीटर से। अब मैं ब्लेड की मदद से यहाँ पर पहले साफ कर लूँगा। ये जो कॉपर का दो तार है कॉइल का, ये दोनों तार के ऊपर में यहाँ पर साफ करने के बाद यहाँ पर मल्टीमीटर से इसको चेक करना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग दोनों तार को मैंने साफ कर लिया हो, ऊपर का ये कॉपर की तार को। अब यहाँ पर पहले आप लोगों को मल्टीमीटर से चेक करके दिखा देते हैं यहाँ पर कॉइल ख़राब हुआ है या नहीं। यहाँ पर मैं चेक करूँगा मल्टीमीटर की दोनों टर्मिनल से। आप लोग देख सकते हैं मल्टीमीटर पर रीडिंग दिखा रहा है। ये कॉइल ठीक है, ख़राब नहीं हुआ है। आप लोग देख सकते हैं इस कॉइल को मैंने चेक करके दिखा दिया होगा आप लोगों को। अब मैं स्पीकर की बाहर की तरफ चेक करूँगा। यहाँ पर जो पावर सप्लाई के लिए दो तार लगा हुआ है, यहाँ पर चेक करके दिखाऊँगा मल्टीमीटर से। अब मैं मल्टीमीटर का दोनों टर्मिनल को यहाँ पर लगा दिया हुआ। आप लोग देख सकते हैं मल्टीमीटर पर कोई रीडिंग नहीं दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पर रीडिंग दिखा रहा है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ कॉइल पर रीडिंग दिखा रहा है, लेकिन स्पीकर की बाहर की तरफ में यहाँ पर करंट सप्लाई नहीं हो रहा है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये जो दो तार है अंदर देख सकते हैं आप लोग, ये दोनों तार और यहाँ कॉइल का जो ये दो कॉपर का तार है, ये दोनों तार यहाँ पर ज्वाइन है। तो ये दोनों सप्लाई का तार यहाँ से खोल लेना होगा। आप लोग देख सकते हैं इस दोनों तार को मैंने यहाँ से खोल लिया हो, आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद ये जो कॉइल का दो तार है कॉपर का तार छोटे छोटे, इस दोनों तार को यहाँ से काट लेना होगा। ये दोनों तार को काटने के बाद ये जो दो तार देख रहे हैं आप लोग यहाँ पर, आप लोग देख सकते हैं ये कॉइल की दोनों तार को मैंने काट लिया। और उसके बाद ये जो दोनों तार है, इस दोनों तार को बाहर खींच लेना है ऐसे। आप लोग देख सकते हैं ये दोनों तार को मैंने खींच लिया हो यहाँ से। और उसके बाद ऊपर की हिस्से को इसको ब्लेड से साफ करना होगा, इसको यहाँ पर सोल्डर करने के लिए। ये दोनों तारों को क्लीन करने के बाद कॉइल का जो दो कॉपर का तार है और उसके बाद ये जो दो तार है, इस दोनों तार को एक साथ कनेक्शन कर देना होगा। ये तार पूरा क्लीन हो गया है यहाँ पर। और उसके बाद यहाँ पर सोल्डर करना होगा। पहले ये जो कॉइल का दो तार है, इस दोनों तारों को भी ब्लेड से क्लीन कर लेना होगा, ऊपर की हिस्से को यहाँ पर। ये कॉइल का दोनों तार साफ हो गया है, आप लोग देख सकते हैं। इसको मैंने पूरा क्लीन कर लिया है ऊपर का हिस्सा। और उसके बाद ये जो दो तार बचे हुए हैं, इस दोनों तार के साथ यहाँ पर कनेक्शन कर देना होगा कॉइल की दोनों तारों को। पहले यहाँ पर सोल्डर कर लेना होगा सारों तारों को एक एक करके। यहाँ पर ये कॉइल का तार सोल्डर हो गया है। और उसके बाद ये सप्लाई का तार सोल्डर कर लेना होगा। आप लोग देख सकते हैं सारों तारों को मैंने सोल्डर कर लिया हो। और उसके बाद इसको कनेक्शन कर देना होगा पहले जैसा। यहाँ पर यह कॉइल की दोनों तारों को यहाँ पर ये बाहर वाली दोनों तार के साथ यहाँ पर सोल्डर कर देना होगा। अब मैं एक एक करके सोल्डर कर दिया हूँ ये दोनों तारों को। आप लोग देख सकते हैं ये दोनों तार सोल्डर हो गया है। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग ये कॉइल का कॉपर की दोनों तारों को यहाँ पर सोल्डर कर दिया हूँ। अब इसको चेक करके दिखाऊंगा मल्टीमीटर पर यहाँ पर रीडिंग आ रहा है या नहीं, ये दोनों पॉजिटिव निगेटिव पर। अब ये मल्टीमीटर का दोनों टर्मिनल यहाँ पर लगा देना होगा। आप लोग देख सकते हैं मल्टीमीटर पर रीडिंग दिखा रहा है, तो ये स्पीकर पूरा ठीक हो गया है। और उसके बाद ये जो दो तार देख रहे हैं आप लोग, यह स्पीकर का, ये दोनों तारों को यहाँ पर अच्छी तरह से यहाँ पर फिट कर लेना होगा। और उसके बाद यहाँ पर ग्लू यूज़ करना होगा। ये दोनों तारों को यहाँ पर बाहर से खींच लेना होगा थोड़ा थोड़ा ऐसे। आप लोग देख सकते हैं ये दोनों तारों को मैंने यहाँ पर बाहर थोड़ा थोड़ा खींच लिया हो। और उसके बाद यहाँ पर ग्लू यूज़ करना होगा ऊपर के हिस्से में ये कॉइल की दोनों तारों को, नहीं पर यहाँ से फिर से ये तार टूट जाएगा यहाँ पर। अब ये दोनों तारों को मैंने फिट कर लिया हुआ, आप लोग देख सकते हैं पहले जैसा। और उसके बाद यहाँ पर मैं ग्लू यूज़ करूँगा। अब इस तार के ऊपर में ग्लू यूज़ करना होगा। अब यहाँ पर चारों तरफ से ग्लू को लगा देना होगा। आप लोग देख सकते हैं ये ग्लू को मैंने यहाँ पर चारों तरफ से लगा दिया हो। और ये स्पीकर पूरा सूख गया है। अब इसका साउंड टेस्ट करके दिखाऊंगा आप लोगों को। इसका साउंड टेस्ट करने के लिए मैं एक खराब ब्लूटूथ स्पीकर लिया हुआ, आप लोग देख सकते हैं ये मेरा ब्लूटूथ स्पीकर है। ये ब्लूटूथ स्पीकर का दोनों आउटपुट तार यहाँ पर लगा दूंगा। और उसके बाद आप लोगों को इसका साउंड टेस्ट करके दिखाऊंगा। ये स्पीकर का दोनों तार को मैंने यहाँ पर ज्वाइन कर लिया हुआ, आप लोग देख सकते हैं। अब मैं एक मोबाइल लूँगा, आप लोग ये मोबाइल देख सकते हैं। इस मोबाइल से इस ब्लूटूथ स्पीकर को कनेक्ट करूँगा
इसका स्विच पावर ऑन कर दिया हो और उसके बाद इस मोबाइल से इसका ब्लूटूथ कनेक्ट कर लिया हो, आप लोग देख सकते हैं। अब मैं मोबाइल पर एक साउंड को प्ले करूँगा, आप लोग सुन सकते हैं स्पीकर का साउंड। आप लोगों को मैंने ये स्पीकर का साउंड टेस्ट करके दिखा दिया, आप लोग सुन सकते हैं स्पीकर का साउंड बहुत ही अच्छी तरह से आ रहा है, पहले जैसा साउंड आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं। इसका पर्दा भी हिल रहा है। तो आप लोगों को स्पीकर का साउंड टेस्ट करके दिखा दिया हो आप लोगों को। तो ये स्पीकर पूरा रिपेयर हो गया है, तो आप लोग भी इस आइडिया को यूज़ करके ये स्पीकर रिपेयर कर सकते हो। अब मैं इसका वॉल्यूम कम कर दिया हो और ये गाना स्टॉप कर दिया हो, आप लोग देख सकते हैं। फिर से इस गाने को प्ले कर दिया हो, अभी आप लोग सुन सकते हैं स्पीकर का साउंड। तो आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना। अब मैं मोबाइल की म्यूज़िक को स्टॉप करूँगा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये मोबाइल की म्यूज़िक को मैंने स्टॉप कर दिया हो। तो आप लोगों को ये स्पीकर का बिना कोयल बदले ही स्पीकर को रिपेयर करके दिखा दिया हुआ आसानी से। तो आप लोग भी इस वीडियो को देख के ये आइडिया को यूज़ करके ये स्पीकर को रिपेयर कर सकते हो। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना और चैनल को भी प्लीज़ नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना।